نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاضرين و سامعين اکرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پروگرام الدین الخالص کے ساتھ ہم حاضر خدمت ہیں اور اس وقت ہمارے ساتھ معروف دینی سکولر مفتی محمد اسحاق صاحب تشریف فرما ہے پروگرام کے آغاز سے پہلے خوشخبری یہ ہے کہ بارہا اسرار پر ہم نے اپنا انٹرنیشنل اکاؤنٹ اور نیشنل اکاؤنٹ اپنی ویب سائٹ پہ رکھ دیا ہے وہ حضرات جو عطیات بھجوانا چاہے بیرون ملک سے وہ یورو کی شکل میں ہمیں بھجوائیں گے اور جو یہاں ہے وہ پاکستانی کرنسی کی شکل میں ہم تک پہنچ جائیں گی انشاءاللہ العزیز وہ سارے کے سارے کوڈ ہماری ویب سائٹ پہ رکھ دیے گئے ہیں آپ وہاں سے یہ کوڈ حاصل کر سکتے ہیں اور اپنے عطیات مرکز الدین الخالص کی خدمت کے لیے بھجوا سکتے ہیں جو کہ مولانا محمد اسحاق صاحب کی مختلف تصانیف کو اشاعت میں انشاءاللہ العزیز بہت معاون ثابت ہوں گے مولانا صاحب ہمارے ایک دوست حسن محفوظ صاحب سعودی عرب سے عرض کرتے ہیں کہ سورہ لقمان کی ایک آیت ہے خلق السماوات بغیر عمد ترونہا کہ اس آیت سے پتہ چلتا ہے کہ آسمان ستونوں پر ہیں جو ہمیں نظر نہیں آتے کیا یہ بات کیا یہ تفسیر درست ہے یا نہیں قرآن مجید کی آیت کی یہ تحریر کہ ستون تو ہے جن پر آسمان قائم ہے مگر ستون ہمیں نظر نہیں آتے کئی لوگوں نے اس کو بھی اختیار کیا مگر یہ کوئی صحیح بات نہیں جو صحیح ترجمہ ہے نا وہ یہ بغیر عمد ترون آسمانوں کو تم دیکھتے ہو کہ بغیر ستونوں کو ہم نے بنایا تم دیکھتے ہو یہ نہیں کہ ستون ہے جن کو نہیں دیکھتے تم دیکھتے ہو نظر دورا کے دیکھو ستون ہے نیچے ستونوں کی نفی ہے کہ ہم نے بغیر ستونوں کو آسمان کو بنایا ہے جیسا کہ تم دیکھتے ہو آنکھوں سے نظر آ رہا کوئی ستون نہیں جن پر ہی کھڑے یہ ترجمہ ہے نا کہ ستونوں پر قائم کیا وہ ستون جو تمہیں نظر نہیں آیا یہ نہیں تھی بغیر ستونوں کے بنایا ہے جیسا کہ تم دیکھ رہے ہو کوئی نہیں ستون ہے یہ ترجمہ کرنا جی کہ بغیر ستونوں کے بنایا ہے جی جیسا کہ تم دیکھ رہے ہو مشاہدے میں کہ کوئی ستون نہیں ایک صاحب پوچھتے ہیں کہ مولانا صاحب میں نے اپنی بیوی کو ایک ہی وقت میں چار دفعہ طلاق دے دی آپ نے فتویٰ دیا تھا کہ ایک طلاق ہوئی اور صلح کر لو میں نے وہ صلح کر لی کچھ عرصہ کے بعد اب پھر میں نے وہ چار پانچ دفعہ اپنی بیوی کو طلاق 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 کہہ دیا ہے اب ایسی صورت میں کیا میں پھر دوبارہ رجوع کر سکتا ہوں یا نہیں میں بھائی بتا دوں گا کہ اب بھی موقع آپ کر سکتے ہیں دوسرا چانس ہے مگر کیا فائدہ ہوگا آپ کی جب عادت ہوگی کہہ دیتے ہیں دو چار دن بعد پھر آپ کہہ دیں گے پھر میں کیا کروں گا پھر تو آپ کے ہاتھ سے طوطا اڑ جائے گا آپ کو کوئی شرم کرنی چاہیے کہ ایک بار کی جی جی طلاق رجوع کر لیا پھر اس کو رکھ دے اب عادت بنا لی ہے روز طلاق دیتے طلاق کو پسندیدہ کلمہ اللہ کو سخت ناپسند ہے یہ بات ہے یہ دوسرا چانس ٹھیک ہے بے شک ہزار کہہ دیے ایک ہی صحیح انہیں موقع ہے کہ یہ عدت کے اندر رجوع کر لیں اور عدت گزر گئی ہے تو بیوی پھر راضی ہو تو نیا نکاح کر سکتے مگر عدت گزر جانے کے بعد ہاتھ سے معاملہ نکل جاتا ہے وہ بیوی کی مرضی پر رہ جاتا ہے کہ وہ نکاح نیا کرے یا نہ کرے عدت کے اندر پاور ہے کہ وہ چاہے یا نہ چاہے آدمی کبھی کہہ دے کہ میں نے طلاق واپس لے لی رجوع دو مرتبہ زندگی مجھے موقع ملتا یہ جو ہے کہ ایک بار کہہ دی اتنی بار وہ اتنی طلاقیں نہیں شمار ہوتی بے شک جتنی جی چاہے آپ کہتے رہیں جیسے فجر کے وقت ہی آپ پانچوں نمازیں پڑھ لیں نا تو وہ پانچوں ہوئی نہیں ان کا بھی ٹائم نہیں ہے دوسری طلاق کا کوئی وقت نہیں کہ آپ کہتے ہیں ایک طلاق دینی چاہیے اور آئندہ بھی اگر کوئی دینا چاہے توبہ توبہ اللہ پناہ دے تو چاہیے کہ ایک طلاق اور اس میں بھی کئی چیزوں کا خیال رکھے ورنہ وہ طلاق بالکل کرا دوں کوئی نہیں بے شک ملا کہتے حیض میں طلاق نہیں حیض کے دنوں میں جو طلاق کرتا ہے بالکل فضول بات پاک ہونا چاہیے اور پاک بھی ہو مگر وہ مل چکے انٹر کورس ہو چکا ہو اس میں بھی نہیں دے سکتے پھر وہ نہ حیض آئے اس کے بعد پاک ہو پاک ہونا چاہیے عورت کو اس پاکیزگی میں جمع نہیں کیا ہونا چاہیے ایک وقت میں ایک طلاق دینی چاہیے اور دو عادل متقی نمازی پرہیزگار آدمی موقع پر ہونے چاہیے اگر نہیں نہ سن رہے تو آپ نے کروڑوں بھی دے دی کچھ نہیں یہ پکے مسئلے ہیں جو بتا دیے باقی بحثیں ختم نہیں ہوتی چلو ماشاءاللہ طلاق اللہ تعالیٰ نے بہت مشکل بنا دی آج جلدی سے نا گھر ویران ہو مولانا صاحب وہ اس کے مقابلہ میں نکاح آسان ہے نکاح ہے گھر آباد کرنا اس کے لیے کوئی کہہ دو بالغ آدمی سن رہے ہوں اور لڑکی لڑکا کہہ جائے کہ ہم خاوند بن گئے نکاح اس کے لیے کوئی لمبا چوڑا کام نہیں
तलाक के लिए ये बहुत सारे चेक हैं कि बहुत संभल कर ये दी जाए। अल्लाह दी। मौलाना साहब, ये लोग अमूमी तौर पर नौजवानों के अंदर ये तलाक देने का रुझान बहुत ज्यादा हो गया है, तो जिसकी बिना पर माशरे में बड़ा फसाद मच रहा है, तो ये जो लोग बिला वजह तलाकें देते हैं, क्या ये भी अल्लाह के यहाँ इनकी पकड़ होगी और इनकी गिरफ्त में आ सकेंगे? बाद में बेचारी औरतें भुगतती बहुत पकड़ होगी। जो औरतें भी बिला वजह खुला मांगे उन पर भी लानत है, जो तलाक देते हैं बिला किसी सबब के, ये भी अल्लाह की नज़र मर्दूद ही। तलाक कोई अच्छी बात सही। एक बात जो हजरत मसीह अलैहिस्सलाम ने कही ना, वो है दिल को लड़ाने वाली। सबको सोचना चाहिए कि जिसे खुदाबंद ने जोड़ा है उसे इंसान ना तो। अल्लाह ने अगर ये संजोग बनाया था क्यों तोड़? अल्लाह के पसंद पर हाजी रहो। बहुत उमदा फिक्र है कि जिसको अल्लाह ने जोड़ा है इंसान ना तो। यकतऊन मामर अल्लाह बेसर, इसी को अल्लाह ने कहा, तो उस शय को काटते हैं जिसके जोड़ने का अल्लाह ने हुक्म दिया। जालिम लोग हैं ये, तो बिल्कुल नाजीर हालात में कि चारा ही कोई नहीं उस वक्त है, वरना ये कोई खेल है। शुएब अहमद साहब सऊदी अरब से पूछते हैं कि सवाल यह है कि तलाक या खावन के फौत होने के बाद जो इद्दत है औरत के लिए, इसकी क्या वजह है? इतनी ही मुद्दत क्यों है? क्या इसमें औरत कुछ भी नहीं कर सकती? ये बता दिया जाए कि वो जॉब पर जा सकती है या नहीं? क्या शादी की तकरीबात और दूसरी किसी तकरीब में भी जा सकती है या नहीं? बदकिस्मती यही है कि हम में इल्मे दीन जो है ना वो मफकूल गुम हो गया, किसी बारे में भी मुसलमानों को सही मालूमात नहीं, दुनिया जहान के उलूम हासिल कर लेते हैं अपने दीन की खबर नहीं, बयान करने वाले भी गलत करते। इद्दत जो है ना वो औरत के लिए कि वो इद्दत के दिन गुजारेगी, मुख्तलिफ औरतों के लिए मुख्तलिफ। अगर किसी औरत ने सिर्फ निकाह किया था वो घर आबाद नहीं हुई, किसी सबब से वो निकाह ख़त्म हो गया, तो बात होगी उसकी कोई इद्दत नहीं, बस जुबान से तलाक निकली निकाह ख़त्म, कोई रजू नहीं, कुछ मौका। ये गैर मदखूला बीवियाँ जो जिनसे सोबत नहीं की उनका ये होगा। दूसरी वो बीवियाँ जिनके साथ इंसान बसता रहा, वो फिर या हामिला होगी उसके पेट में बच्चा, उसकी फिर इद्दत वज़े हमल है, बेशक तलाक कही उसी वक्त बच्चा पैदा हो गया वो भी ख़त्म हो गया, और अगर नौ माह बाद जाकर पैदा हुआ उस वक्त तक सोचने की मोहरत। ये आयली कवानीन सदर अयूब के ज़माने से बने ना कि 90 दिन, बिल्कुल बकवास, कोई बात नहीं। जिन औरतों से सोबत नहीं की कोई, जिनके पेट में बच्चा है वो बच्चा पैदा होने, जो हामला नहीं वो दो किस्म की हैं, जिन बाद हैं जिनको हैज आ रहा उनका ये महीने का कोर्स ठीक है, वो 3 महीने, ये 3 महीने थोड़े दिनों में, तीन हैद थोड़े दिनों में पूरे हो सकते हैं। इमाम बुखारी ने एक और क्या वाक़ा लिखा कि 1 महीने में 3 हैद आ गए, इधर तलाक भी हैद आ गया, 2-3 दिन बाद पाक होगी, 10 दिन के बाद फिर आ गया, तो 3 हैद अगर बेकायदा हो गया शायद कई महीनों में जाकर पूरे हो, 3 हैद आने चाहिए, और जो है ऐसी एक उसको हैज नहीं आ रहा या वो 3 महीने, ये सारी बातें जो ना हमल वाली बच्चा पैदा हो गया, हैज वाली 3 हैद, जिसको हैज नहीं आ रहा वो 3 महीने, जिसको हाथ नहीं लगाया उसकी कोई देर, जिसने खुला लिया उसके बारे में हम यही कहते हैं कि वो तो हैज और यही 3 महीने नहीं, उसकी सही हदीस और जो है 1 महीना है, जिसने अदालत से लिया ना खुदा 1 महीना उसकी इद्दत है, 1 महीना गुजर गया है आ गया बस वो नया निकाह कर सके। ये सारे इद्दत के मसाइल बयान करें माशाल्लाह। और औरत के लिए ये इद्दत जो बयान हुई ना इसमें कई मसले हैं जो इमाम इब्न कय्यिम ने अलामुल मुवक्किल में बयान किए। एक तो ये है कि अगर वो हामला है तो इसलिए कि नसब में इख्तलात ना, बच्चा गड़बड़ ना हो जाए, इधर पेट में बच्चा था और कर लिया, क्या पता चलेगा फिर किसका क्यों नहीं, फिर गड़बड़ी कर, तो जब तक वो पहला बच्चा पैदा ना हो जाए और जिसका है हलाली बच्चा उसका नसल साहब नया नहीं कर, और जो मौत के बाद है कि जब खाउन फौत हो जाए तो 4 माह 10 दिन वो इधर गुजारे, वो इसलिए रखी गई कि उसका भी पता चल जाता है, लंबा इसलिए कर दिया गया, इसमें साथ एहदाद सोग भी शामिल है कि ये कोई नहीं खाउन मरा और ये रंग रलियाँ मचाने शुरू कर दे, इतना रिश्ता था कोई एहतराम होना चाहिए, कोई अफसोस भी होना चाहिए कि खाउन बिछड़ गया,
वो 4 माह 10 दिन और अगर हमला फिर कहते हैं वही भले हमला, ये अहल सुन्नत के ग्रोह कहते हैं कि जो औरत थी ना खामद मर गया उसके पेट में बच्चा तलाक वाली तरह कि उसमें बच्चा पैदा, मगर शिया हजरात कहते हैं नहीं ये बात कोई नहीं, इन दोनों में से जो लंबी मुद्दत है ना आबादुल वो पूरी की गई या 4 महीने 10 दिन या वज़े हम 4 महीने 10 दिन ख़त्म हो गए, बच्चा नहीं अभी पैदा हुआ, बच्चा पैदा हो गया, बच्चा पहले पैदा हो गया 4 महीने 10 दिन ही, क्योंकि इन दोनों म्यादों में से जो लंबी है वो पूरी की जाइए, ये बात मुनासिब ठीक है, वरना इधर बच्चा पैदा और है उसने निकाह कर लिया तो फिर सोग वाली बात कहाँ करी, ये बात मकबूल वजनी बात है कबूल करें लोग, अबादुल अजल है कि दोनों म्यादों में से जो लंबी है उसको लिया जाए। यही बात मैं आप हजरात के सामने कहता रहता हूँ जैसे कि मतूनों का अगर सारी फिक्र इस्लामी के लोग जमा कर लें जो आबादी है मस्कतुमान के जो शिया हजरात हैं जो इन सब की इकट्ठी करके और माँ का बोर्ड इनमें से चीज़ें छाँटे ना तो मुसलमानों की ज़िंदगी बहुत शानदार और दर्शन बन गई। हर फिरके में कुछ ऐसे कीमती मोती हैं मगर सब जैन है कि अपनी गलत बातों पर भी जमे रहेंगे तो ये कोई फायदा नहीं होगा, बुरा हाल है मुसलमान। मौलाना इसमें जो उसने वजाहत पूछी है वो ये भी साथ में पूछी है कि एक औरत जो एहदाद में है सोग में है क्या वो किसी शादी की तकरीब में जाएगी तो लाजमी तौर पर अच्छे कपड़े पहनने पड़ेंगे और कुछ बनना संवरना पड़ेगा, तो औरत को तो मना है तो ऐसी सूरत में क्या वो शादी की तकरीब को अटेंड ही ना करे, बनना संवरना जो ना जीनत ये ना करे, बाकी साफ सुथरे कपड़े पहने या नहाना ये कोई मना नहीं, ऐसा नहीं कि वो गंदगी की हालत में रहे, नहाया करे, साबुन जो है ना वो भी इस्तेमाल कर ले जो बाजार की है ना बनी हुई, अच्छा मेकअप का सामान यानी वो उससे बचे, उससे बचे या ये सेंट वगैरह ऐसे जेवरात ना पहने, सादा हालत में अच्छे लिबास में बेशक जाए नहा धोकर कोई मना नहीं, यानी साफ सुथरा रहना एक अलग चीज है अलग। और मेकअप करना वो एक अलग चीज है, आप भी अल्लाह ने अकल दिया समझ सकती, साफ सुथरा कोई नहीं मना करता ना आने जाने से रोकता, सही अगर वो जाप कर दी जाप कर दी सही, सही, सही। कई लोग 4 दीवारी में बंद कर देते हैं हाँ, इससे बाहर ही नहीं निकल, ये कोई खैर खाना बिल्कुल सही। एक दोस्त पूछते हैं मौलाना साहब मेरा एक दोस्त है वो रोजे की हालत में भी कवालियां सुनता रहता है, वो कहता है इससे याद इलाही हासिल होती है, रोजे का मकसद भी तो याद इलाही है, अगर मैं ये सुन लेता हूँ तो इसमें क्या कबाहत है, आप फरमाइए गाने तो दूर की बात, क्या ये रोजे की हालत में हम कवाली वगैरह सुन सकते हैं या नहीं, जबकि वो कवाली कोई बुरे कलाम पर मबनी नहीं होती। आपने खुतबा के दौरान भी सुना ना कि अल्लामा इकबाल मरहूम शिकायत करते हैं कि दो ही उम्मत के पेशवार इमाम गिरोह थे, सूफी थे, तो सूफियों का कहते हैं कि सूफी ये पश्मीना पोशोकार जो गोदड़ियाँ पहनते हैं उनका लिबास, सूफी ये पश्मीना पोशोकार हाल मस्त अल शराब है नगमा कव्वाल, कुरान नहीं सुनते कव्वाल के नगमों से मस्त रहते, दर नमीज आज सल शेर इराकी दर्द, इराकी के शेर पढ़े जाए ना उससे इनके दिलों में हरारत पैदा होती, दर नमीज साद महफल कुरान नहीं इनकी महफल में बार पाता उसकी गुंजाइश नहीं, अल्लाह का जिक्र करना होता है याद तो आपको कवाली से होती है, कवाली अल्लाह के दीन से दूर कर, जो इबन अब्बास हजरत इबन मसूद फरमाते हैं कि साथ सुनने से क्या होता, जैसे पानी से खेती उगती है ना इस तरह आदमी इन चीज़ों में लगा रहा है निफाक होता दीन से दूर होता जाएगा, कोई अल्लाह का जिक्र नहीं आएगा, अल्लाह के जिक्र के लिए कुरान है नमाज है अज़कार है। अमीना फलपाइन से पूछती हैं मौलाना साहब मैंने पढ़ा है कि एक औरत की नमाज मर्द की नमाज से मुख्तलिफ होती है, क्या वो मर्द ही की तरह बैठे या मर्द ही की तरह उठे या मर्द ही की तरह रुकू सुजूद करे, आप इस बारे में कुछ वजाहत फरमा दें। अमीना बच्ची का जो सवाल है इस बारे में मैं कई मरतबा कह चुका हूँ, ये दूसरे कुछ लोग हमारे साथी कहते हैं नहीं मर्द की तरह ही पढ़े सजदा करे तो उबर उबरे उसके शरीर वगैरह साफ नजर आए रुकू करे तो पूरा पिछला हिस्सा जो है ना वो नुमाया, मरियन की बातें बिल्कुल इजमाए उम्मत के खिलाफ, शिया सुन्नी कोई इमाम इसका कायल नहीं, औरत की नमाज मर्द से मुख्तलिफ उसने हर हाल में ऐसी हैत इख्तियार करी ऐसे तरीके जिससे जिस्म जो ना छुपा रहे बाहर ना हो नुमाया ना हो, पोशीदा सजदे में जाए पेट जो है ना रानों के साथ लगाए पांव दोनों एक तरफ निकाल दे जमीन पर बिछ कर सजदा करे, मर्द ना ऐसा करे मर्द के ऊपर उठी हूँ।
कुएं में भी जाए तो सिर्फ थोड़ा सा ना झुक जाए, हाथ जो ना बस उंगलियाँ घुटनों तक पहुँच जाए, ज़्यादा झुककर पीछे होने की जरूरत नहीं। सजदे में भी जाए तो बजाय जिस तरह मर्द जाते हैं कि पहले घुटने लगाते हैं, फिर इसमें भी नहीं, नहीं। मर्द जो है ना वो पहले लगाते हैं हाथ और फिर जाते हैं, उसमें भी ये नुमाया होता तो वो बस जैसे हम की हजरात करते हैं घुटने पहले हाथ सिमटी सिमटाई हर हाल में अपना कर रब ने दिए समझे कि पर्दा है। चारों इमाम भी ये कहते हैं, जाफरी सारी उम्र कहती है, लोग अपनी तरफ से कह देते हैं नहीं कहीं लफ्ज नहीं लिखा हुआ, तो अमीना बच्ची को भी यही लोग कहेंगे कि हदीस में फ़र्क नहीं आया। इन हदीस के परस्तारों से पूछना चाहिए, यहाँ भी कहीं बैठे होंगे कि कहीं रमल के बारे में आया कि जब जाकर पहला तवाफ करें बैतुल्लाह शरीफ का तो पहले तीन चक्कर जो है ना मर्द तेज से चल के आए, जरा दौड़े, औरतों की सारी उम्र कहती कि वो ये रमल ना करे। अब लफ्ज़ों में बेटा ये कहीं नहीं लिखा कि आपने मर्द, सारी उम्र ने समझा कि औरत भागेगी पस्तान इस तरह हिलेंगे क्या होगा बेपर्दगी, इसी तरह सफ़ा और मरवा के दरमियान चक्कर जो है उनमें निरारा करें, दोनों स्तूनों के दरमियान दौड़ना, मर्द दौड़ेंगे औरतें नहीं दौड़ेंगी, लफ्ज़ नहीं हदीस में मगर ये सारी उम्र मान, औरतों ने जो दीन सीखा ना सारे मामों ने उसको लेना चाहिए। यहाँ मौलाना ये भी एक वजाहत ज़रूरी थी कि ख़वातीन को हमने उमूमी तौर पर मक्का में जब वो कर रही हैं सफ़ा मरवा के दरमियान में तो मैंने उन्हें दौड़ते हुए भी देखा है, तो ख़वातीन उन्हें कौन उन्हें ये बता देता है कि आप भी दौड़ें? बताता उन्हें बेटा कोई नहीं, जैसे आप देखते ना कोई दाढ़ी वाला उसको समझ लेते हैं आलम, मसला पूछने सारे आलम होते हैं, इसी तरह देखा देखी लोग ये करते जाते हैं, ज़्यादा तो हज पर अनपढ़ और बेलम लोग ही इकट्ठे होते हैं, वो आलम होते हैं, आलम जो खामोशी इख्तियार करते हैं इसलिए झाड़ू जारी रहती है। बताना चाहिए कि रमल और जो तवा है ना सफ़ा मरवा के दरमियान तेज चलना ये मर्दों की, औरतों के लिए कोई नहीं है। एक दोस्त पूछते हैं मौलाना साहब क्या सिर्फ कुरान करीम फ़कत हम नाजरा भी पढ़ सकते हैं और इसका भी कोई सवाब है? मैंने देखा है तर्जमा तफसीर के चक्कर में कई लोग तो डेली से पढ़ते ही नहीं हैं, वो कहते हैं इसका कोई फ़ायदा नहीं होता, बराए मेहरबानी मुझे फरमा दें कि तर्जमा तफसीर अपनी जगह पर सही लेकिन क्या हम ये नाजरा पढ़ना अब घरों में बंद हो गया और किसी घर से कुरान करीम की तिलावत की आवाज़? ये भी शैतान के हरबे हैं, तरह तरह से नेकी से रोकता कि जो बेचारे पढ़ ही सकते थे नाजरा देखते कुरान मजीद से मोहब्बत करते बाहर पढ़ते वो भी महरूम रहे, उन्हें कहा नहीं चढ़ने की बात पढ़ना कोई फायदा नहीं, पहला स्टेज ही था वो बर्बाद कर, पहले सीढ़ी पर तो चढ़ते पढ़ते, पढ़ने में एक एक हरफ पर 10 हरफ नहीं, और ये भी फरमाया गया कि अलिफ लाम मीम एक हरफ नहीं, ये तीन अलग हरफ अलिफ लाम मीम और इन पर 30 नेकियाँ लगती हैं, इसलिए जो पढ़ते हैं ना बेचारे उनको ना क्या कोई फायदा नहीं, बहुत फायदा बाकी जो इससे आगे पढ़ सकते हैं कि पढ़े लिखे तर्जमा पढ़ सकते फिर आगे चलें फिर से अगला मरला के अमल करें, ये जो है ना मुताला फिर इलम फिर अमल ये सारे स्टेज है, मगर जो पहले पढ़ी चढ़ सकते हैं बेचारे सीढ़ी पर वो वहाँ से भी क्यों रहा, अरे कोई बेचारा पढ़ भी नहीं सकता, मैंने कई सादा आदमी को देखा कि मस्जिद में वो कुरान जी खोल लेते और सिर्फ उंगली फेर, वो पढ़ना नहीं जानते थे मोहब्बत से फेरते थे, अब अल्लाह ताला उनकी इस मोहब्बत की भी कदर करे। मियाँ मियाँ नूरम भी बैठे हैं वो भी मुंशी फाजल हैं फारसी के अजीब हैं, तो मौलाना ने जो रूमी ने एक हकायत लिखी वो जिक्र के लिए कि बहुत मुनासिब है जो अल्लाह अल्लाह हम करते रहते हैं समझ आई ना, आज की महफिल में समझें ये निचोड़ ही समझें, रमज़ान शरीफ में भी जिक्र की तरफ तवज्जो करें, पढ़ते रहे ऐसे अज़कार रे का दीद मजनू रा यके सहरा न करने वाला, एक जंगल में घूमने वाले आदमी ने देखा कि मजनू कैस बैठा हुआ दीद मजनू राय के सहरा नवर दर बया बने गमज बन सस्ता था कि अपने गमों में वो तनहा बैठा हुआ मोहब्बत से थी लला रे कागज बूद अंगुस्ता करा, रेत को उसने ना कागज बनाया हुआ था अपनी उंगली को कलम बनाया हुआ था, मे नमूदे बहरे कथ नाम रख किसी के नाम खत लिख रहा था, तो मैं उसने पूछा गुफ्त है मजनू ने शायदा चीज थी मी नबी सी नामा बहरे की, मैंने उससे पाया मजनू ने पागल तू ये किसके नाम खत लिख रहा, उसने क्या खत क्या लिख रहा है गुफ्त मशके नाम लैला नीकुना, आज मैं लैला के नाम की मशक करता हूँ लैला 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 लैला, इस तरह दिल में जो आग है उसको तसली दे, तुम रूमी फरमाते हैं इश्क मौला का लैला बोला
तो लैला के इश्क से भी अल्लाह की मोहब्बत कम होगी। बहरे वो अल्लाह के लिए तो ज़्यादा चाहिए कि हर वक्त अल्लाह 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 ला इलाहा पढ़ता रहे। गुफ्त मश्क नाम लैला खातिर खुदरा तसली, अपने दिल को तसली देता है इस नाम से, दिल को ज़रा सुकून मिलता है। तो फिर फरमाते इश्क मौला क्या कमत लैला हुआ, बहरे वो अल्लाह के लिए तो ज़्यादा चाहिए कि आदमी इस काम में गुम हो। तो मामूली ना समझा करें, पढ़े लिखे भी गुमराह हो गया, जिक्र नहीं कर, जिक्र जो ना बयान इसके लिए मुझे याद है 10 जिक्र हैं सारे हुजूर ने जोड़े हैं। दफ्तर बेशक कितना लंबा खुलासा 10 है, वो इंशाल्लाह इसी जुम्मे में कहना बयान कर कि ये 10 हैं जिक्र। उसके आगे एक एक बहुत हैं लंबी चौड़ी दुआएँ, मगर उसको अपना रहे एक एक जिक्र देना, उसका एक ही टुकड़ा ले लें कुछ एक उसके लिए करते जाए। कुल अज़कार जो है ना नबी अलैहिस्सलाम उसके अशरा 10 हैं उसके सारा उसके अंदर आ। इसका मतलब है कि इंसान को उठते बैठते अल्लाह का खुसूसी जिक्र करते रहना चाहिए, वक्त याद करे, अल्लाह को याद करे, उसके सूर और उसकी आल को याद करे। ये दूसरी गुण 10 जिक्र होंगे माशाल्लाह माशाल्लाह अल्लाह के सूर और उनके जो पैरोकार जिन्होंने हम पे खिंचाया उनका एहसान मान लो, उनके लिए दुआएं करता रहा। मौलाना यहाँ सरदस ये भी एक बता दें कि ये कुरान करीम में आता है कि जो लोग अल्लाह से मोहब्बत करने वाले वो सहरी के वक्त इस्तगफार करते हैं, तो क्या हम रोज़ा रखते वक्त इस्तगफार पढ़ते रहा करें मुँह से जब हम सहरी खा रहे होते हैं, या उसके लिए कोई अलग वक्त मुतय्यन कर लें, इसके बारे में थोड़ी वजाहत करवा दें। सहरी तो इसीलिए कहते हैं कि वो सहर के वक्त खाई जाती हैं, वरना बिला सहर जो है ना वो सिर्फ रोज़ों में नहीं सारा साल जो वक्त है ना तहज्जुद की नमाज फजर की अज़ान से पहले ही असहार ही सहर का वक्त है। तो यहाँ ही कहा कि मेरे बंदे जो है उनके पहलू बिस्तरों पर नहीं टिकते, वो सोए नहीं रहते गाफलों की तरह। अब तो हाल हो गया कि सूरज निकल कर लोग बड़ी मुश्किल से फजर पढ़ते हैं, मेरे बंदे तजाफा जनूब वो कहाँ सो सकते हैं, टिकते नहीं उनके पहलू बिस्तरों, खड़े होते हैं वह बेल असहार हम जैसे तहज्जुद पढ़ पढ़ कर थक जाते हैं, मगर जब सहर होने का वक्त आता उस वक्त भी माफ़ी मांग रहे होते हैं कि हमसे कुछ नहीं हो सका, मेहरबानी फरमाना बख्श। बड़ा कीमती वक्त है सहरी, बड़ा कीमती। MD रहीमुल्लाह इंडिया से हमसे पूछते हैं, मौलाना साहब ये कुरान करीम जब एक आदमी अपनी जिंदगी में, काशो ने पूछा ना तो फिर साजी रहमतुल्लाह भी याद आए, वो कहते हैं कल सुबह के वक्त एक परिंदा जो था ना वो चीख रहा जी, उसके चीखने से उसके नाले से ना मेरी अकल होश और सारी ताकत जो जाती, मैं बेहोश हो गया बड़ा रोया। तो मेरे एक साथी तक भी आवाज़ पहुंच गई, तो उसने कहा मुझे ये उम्मीद नहीं थी कि एक परिंदे के चहचहाने से तू इतना बेकरार हो जाएगा। गुफ्तम मैंने उससे कहा कि ये इंसानियत का तरीका नहीं कि परिंदा इस वक्त खुदा को याद कर रहा हो और मैं सोया हूँ, इसलिए फजर का वक्त परिंदा चहचहा रहा हो याद कर रहा अपने आका को। गुफ्तम ही शर्त आदमी इतने मुर्ग तस्बीह खान और मन खामोश, मुर्ग इस वक्त सिर्फ तस्बीह कर रहे हैं परिंदे और हम सोए पड़े, ये बदकिस्मत ये बेटा कुरान और अजीज हमें झंझोड़ कर सच्चा इंसान ही बनाते हैं और कुछ नहीं। अल्लाह इंडिया से एक दोस्त पूछते हैं, मौलाना साहब कुरान करीम इंसान को जब वो जिंदगी में पढ़ेगा तो फायदा देगा, लेकिन अगर मरने के बाद उसका कोई रिश्तेदार उसको पढ़ता है तो उसको क्यों नहीं फायदा दे सकता, इसाले सवाब की ये दलील किस हद तक कारगर है, बराए मेहरबानी इसकी वजाहत फरमा दें। नहीं बस उन्होंने बयान कर दी, कुछ तुक तो नहीं रहे कि मैं खाना खाता हूँ उस वक्त दो खाना मुझे फायदा पहुँचाता, अब कोई दूसरा खाना खा कर क्या मैंने जो खाया इसका असर मौली साहब को हो जाए, ये तो कोई बात नहीं। ये सारे सवाब जो ना ये सारे मुसलमान जो करते हैं सारे ग्रोह तकरीबन ये बेअसल शायद बेशक मुझ पर फतवा लगाएं, कोई आदमी नेकी करके दूसरे को नहीं दे सकता। दुआ कर सकते हैं हमारे के लिए जो फौत हुए, जनाजा पढ़ें कब्र पर जाएं आगे पीछे करें, बख्शिश की दुआ अल्लाह के खजाने भरे हुए हैं। आप बजाय इसके कि मैंने दो रख पढ़ी दो नाम इसका मुझे मिलना ना, ये मुझे ना दे फलां को, ये अल्लाह पर भी तो मत कि अल्लाह के पास अपना कुछ नहीं कि मेरा भेजा पार्सल आगे भेजेगा, ये कोई नहीं, अल्लाह से कहें कि तू बख्श रहमत फरमा। ये सारे सवाब कोई चीज़ नहीं नियाबत पर हक कि आपने रोज़े छोड़े बिला वजह तंदरुस्त से रमज़ान के रोज़े आपके ज़िम्मा रह गए, या आपने मन्नत ही मान ली कि मैं अल्लाह ये काम करे तेरे रोज़े रख नहीं रख सके, इसी तरह हज आपका रह गया
ये है कि किसी का फ़र्ज उसके जिम्मा रह गया ना, उसकी जान नहीं छूटी, वो कर्ज बन जाता। वो जैसे उसके वारस बंदों का कर्ज अदा करते हैं ना, ये उसका नायब बनकर उसकी जान, उसकी औलाद फिर या दोस्त वो कर्जा अदा कर, ये फ़र्ज की बात है जो उसके जिम्मा थे और वो खुद करना चाहता था किसी वजह से नहीं, इसको कहते हैं नियाबत, कि उसका नायब बनकर उसका फ़र्ज अदा कर देना। ये अगर वो नीयत रखता था तो जान छूट जाएगी, वरना हुज़ूर ने फरमाया जैसे बंदों का कर्ज है ना अल्लाह का ये कर्ज है। तो आप सोचते हैं जो हटे कटे तंदरुस्त नहीं रखते इनका क्या असर होगा, जब मरे की जान भी नहीं छूटती जब तक उसके तरफ से वारसदार। जो नफली नेकियां ना, कि उसका तो ख्याल भी नहीं था मैं अब कर करके दूँ, ये नहीं जीन नेकियां। सदका भी वही है कि साथ मेरे बादा ने कहा मैं सफ़र में था, मेरी माँ फौत हो गई अचानक, उससे लोगों ने कहा खैरात करो, उसने कहा जी तो चाहता खैरात करने मगर मैं मालिक नहीं, मालिक तो बेटा। जब इनको बताया इन्होंने हुज़ूर से ये कहा कि मौका मिलता तो सदका कर, इस वजह से आपने तुम उनका इरादा पूरा कर। तो नियाबत को और इशारे सवाब को जो अलग नहीं करेगा उसको नहीं हदीस समझा। नियाबत बिल्कुल बरहक है कि किसी के अपने रोज़े या हज वगैरह रह गया वो उसके वारसों को अदा करना पड़े। जी एक इन्हीं साहब ने इंडिया से हमसे ये भी सवाल पूछा है, मौलाना साहब ये फरमाइए कि हम क्या सलातुस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह ये पढ़ सकते हैं या नहीं, आपके इसके बारे में क्या नज़रिया है? आप पूछते हैं तो मैं बताऊंगा, मुझे कोई हिचकिचाह नहीं, ना मैं किसी का लिहाज कर लूँ। आप मुझसे पढ़वाएं, मैं आपको क्या पता कितनी मरतबा पढ़ता हूँ। ये दरूद पाक मुख्तसर है, बड़ा प्यारा है, तवज्जो हुज़ूर से आदमी पढ़ता है बिल्कुल जैसे सामने होता है ऐसे कह रहा, मगर गलती यह है कि लोग इस पर यही समझने लगते हैं कि आप सामने हैं आदर नादर सुनते हैं। चालाक लोगों ने ये बात की, एक वो झूठे हैं, दूसरे डर गया कि यार रसूल कह दिया लाका ऐसे हाजर नाजर, ये हाजर नाजर की कोई बात नहीं, अल्लाह के रसूल तो बहुत बुलंद हैं, हम कायद आजम है अल्लामा इकबाल, उनको ए कायद आजम ए इकबाल ये अशार पढ़ते हैं, उनकी खिदमत में नजराना अकीदत हैं ए कहकर, ये अरबी में आई है, ये अपने जहन में उनको हाजिर करके मोहब्बत से कहते हैं, सच मुझ सामने नहीं होते। बाकी दुरूद ये फरिश्ते पूछा जो आपने खबर दी ना, अगर आप कह देते मैं दूर से भी सुनता हूँ हमें क्या इतराज़ था, अल्लाह ताकत दे सकता, मगर खुद आपने फरमाया कि मन सल्ला अलैया जो दुरूद पढ़ता है इन्ना बिल्लाह मलाकतन सय्याइना कर, अल्लाह के फरिश्ते हैं जो ज़मीन में गश्त करते हैं, बल्लिगून मिन उम्मत यसर, वो मेरी उम्मत का सलाम पहुँचा दे, इधर मैं कहूँ अस्सलाम अलैका या नबी या सलाद, उसी को डायल कर। तो ये समझ कर कोई डर नहीं, पढ़ा करें, छोड़ें सुन्नी तो वहाबियत को। जी सऊद हाशिम साहब हफीज जलंधरी ने जो सलाम कहा वो बेटा अरबी में करें यही है, सलाम है आमना के लाल है महबूब सुबह, सलाम है फखरे मौजूदात फखरे नौ इंसान, ये अकीदत का बयान होता है, इसमें सोने सुनाने की कोई बात नहीं, दोनों ग्रोह गलत हैं, जो चढ़ते हैं ये भी बुरे, जो हाजिर नाजर समझ बैठते हैं उनकी गलत। सऊद हाशिम साहब कहते हैं मैं सऊदी अरब में मुकीम हूँ और मेरा घर मस्जिद से काफ़ी दूर है, तो मैंने घर में ही जमात करवाना शुरू कर दी, अब मेरा घर मस्जिद के करीब आ गया है, मैं वहाँ जाना शुरू कर दिया है, लेकिन अब मेरे बच्चे और मेरी बीवी पर वैसे ही तरबियत के असरात मुरतब नहीं होते जैसा कि मैं पहले नमाज घर में पढ़ता था और उनको अपने पीछे खड़ा कर लेता था, ऐसी सूरत में क्या मैं मस्जिद में जाना तर्क कर दूँ, घर में ही पढ़ना शुरू कर दूँ ताकि उनकी तरबियत होती रहे, बराए मेहरबानी मुझे इसके बारे में ज़रा वजाहत से फरमा दें। बड़े खुश नसीब हैं अल्लाह ने आपको तौफीक दी बच्चों की तरबियत का, आपको ख्याल यही होना चाहिए औरत को दोज़ख से बचाना चाहिए, मगर दूसरी तरफ जो है ना मस्जिद करीब है तो वहाँ आपको जमात के साथ शामिल होना चाहिए, ये भी बहुत ज़रूरी हुक्म है, आप वहीं जाएँ, इनके लिए ये करें कि वैसे उनको समझा करें और कभी कभी नफलों की जमात में कर लिया करें, कोई रखते हैं जो ना इशराक वगैरह की दुआ उसमें इमाम बन करें ये पढ़ा दिया करें, चलो दूसरा काम भी हो जाएगा तरबियत बाद जमात नमाज जो ना फर्ज ये मस्जिद में। मोहम्मद खान यूके से पूछते हैं मौलाना साहब ये गजवातुल हिंद वाली हदीस क्या सही है, आपके मुताले से गुजरी होगी, इसकी अथेंटिसिटी के बारे में मुझे जरा वजाहत से फरमाएं। हदीस पाक ठीक है बिल्कुल कि दो लश्कर हैं जिनको अल्लाह ने दो से रहा कर लिया, एक जो हिंद पर चढ़ाई करेगा दूसरा जो ईसा अलैहिस्सलाम के साथ शामिल होकर दज्जाल से जंग लड़ेगा। अच्छा मगर इसका जो इंतबाक है ना एप्लीकेशन के ये जो लश्कर अब जा रहे हैं ये बात नहीं, गजवा हिंद बहुत पहले हो चुका, जो पहला इस्लामी लश्कर आया ना हिंदुस्तान पर
इसीलिए वो रहा करते थे कि मैं ये उम्मीद रखता हूँ कि अल्लाह ताला मेरी ज़िंदगी लंबी करे, मैं उस फौज में जाऊँ, बात बिगाड़नी नहीं चाहिए जिस तरह आई हो। पहला लश्कर थे हिंदुस्तान पर, ये कोई नहीं चढ़ाई करते रहेंगे, ये करते हैं अगर नीचे लेकर लाए इनको बदल देगा, मगर अबर जो है ना पहला लश्कर वो ये नहीं, वो पहले जो गुजर गया ना मुसलमान उनकी बात है, और आखिर में जो दज्जाल से जंग लड़ेंगे वो दूसरा लश्कर होगा। जी से बात ठीक है जी। राव और सलाम साहब पूछते हैं कि मौलाना साहब जिस मस्जिद में एक दफा फर्ज नमाज हो जाए क्या दोबारा वहाँ मस्जिद में दूसरी दफा फर्ज नमाज अदा की जा सकती है जमात के साथ या नहीं, यानी दूसरी जमात? सलाम साहब अगर तो लोग इसको आदत बना दें, ये फैशन ही बन जाए कि दो कुछ लोगों ने जमात की फिर आए उन्होंने कर ली है, फिर जमात तो कोई ना कोई इंतजार ही हुआ बजाय इतफाक के गड़बड़ बाई चांस हो जाए ना किसी वजह से कुछ लोग रह गए कोई जनाजे में चले फिर कभी एक बार सब पाकर एक ही तो राई के बराबर सबूत मिलता है। एक आदमी पढ़ रहा था तना आपने कहा कोई है जो इसको 27 नमाजों का सवाब दिला दे, हजरत अबू बकर साथ खड़े हो गए, इसके अलावा कोई जमात नहीं हुई ना लोगों ने ये क्वाज बनाई थी। तो सुई के नाके में से हाथी नहीं गुजारना थे कि जमातें जमातें होनी चाहिए, जमात क्या हुई फिर से तफरीक हुई, पहली जमात में सब शामिल थे। यही साथी हमसे पूछते हैं मौलाना साहब दीन का इल्म नया नया पढ़ना शुरू किया है आप, मेरे जैसा कोई बदनसीब रह जाए जमात से तो उसको चाहिए मुंह छुपा कर घर चला, घर जाकर नमाज पढ़े, इतना ऐलान ना करे कि मैं रह गया था आप पढ़ रहा हूँ, लोगों को भी ना ये जरूरत दिलाए किसी तरह रह जाएगा, छुपना चाहिए उसको अपने गुनाह को छुपाए। दोस्त पूछते हैं कि दीन का नया नया इल्म हासिल करना शुरू किया है अब, माशाल्लाह माशा, दुआ करें कि अल्लाह इसमें बरकत अता फरमाए। दूसरा, मेरे लिए कोई ऐसी तफसीर बता दें जो बहुत आसान किस्म की हो और मैं इजीली उसे समझ सकूं, तफसीर का नाम और मुसन्निफ का नाम बता दें। ये सवाल बहुत बच्चों की तरफ से आता है, इन दिनों में बड़े लोग मिले भी हैं और दूर से भी पूछते हैं कि कोई ऐसी तफसीर जो हमारी दसरत में हो मिल भी सके हम समझ सकें उसको, पहले बड़ी ऊंची किताबें बता दें क्या समझेंगे बेचारे। हाँ जी, तो इसके लिए अगर वो समझना चाहता है कि बरेली उलमा ने कुरान की क्या तफरी की है तो इसके लिए और छोड़ें ज़ियाउल कुरान पीर मोहम्मद करम शाह अल्लाह ताला रहमत फरमाए दसर राय शरीफ अदालत के पढ़े लिखे थे आलम थे जामे हज़रत फारिग, उन्होंने ज़ियाउल कुरान ज़ियाउल नबी वो कुरान पढ़ रही है सीरत पर, ये आरा तर्जमा उर्दू शरा भी बहुत अच्छी है, और इधर पढ़े तो फिर उसको चाहिए मौदूदी साहब की तकरीबन कुरान पढ़े, इससे आगे निकल जाए तो फिर तदब्बुर कुरान पढ़े, तदब्बुर कुरान जिसने नीना पढ़ी बिल्कुल महर कुरान का नहीं पता चला तफहीम कुरान में बैसे आना कि कुरान की नहीं ये कहा फुला, ये तदब्बुर कुरान सिर्फ कुरान कि कुरान पर अरबी जबान से गौर एक एक लफ्ज़ की जो बारी की खूबी कि ये अल्लाह ने क्यों इस्तेमाल किया एक ऐद का दूसरी ऐसे जोट, तो तदब्बुर कुरान पढ़े लिखे लोग ज़रूर पढ़ें वरना बदकिस्मत, और शिया हज़रात में से जो है ना फसलुल खिताब ये तफसीर मुख्तर जी और सैयद अली नकी लखनवी दीन थे ना अलीगढ़ यूनिवर्सिटी शोभा इनकी शहीद इंसानी जी बेटा पढ़नी चाहिए, जब 13 सदियाँ पूरी हो गई ना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत 14 सदी शुरू हुई तो फिर ये सवाल पैदा हुआ कि इस मौका पर दुनिया को तोहफा देना चाहिए, इमाम का जो काम था वो क्या था, लोगों ने मिट्टी में मिला दिया ना कुछ रहे कहा यार एक आदमी ने नादानी से काम किया, नज़र आता था कि दुनिया सारी खिलाफ है फौज साथ नहीं थी चंद बच्चों को और औरतों को लेकर वो मैदान में चला गया, एक हमाकत कहना चाहिए इसके अलावा, कुछ ने इसरा बेटा तबसरा करने लगे, कुछ ने कहा नहीं लोगों ने बेवफाई की कूफियों ने धोखा हो गया, कुछ ने कुछ कहा कुछ ने कहा खलीफा के खिलाफ क्यों कहा, तो शहीद इंसानियत से सैयद अली नकी इसको भी जो नहीं ना पढ़ता इमाम अलैहिस्सलाम के मिशन को नहीं समझ सकता, कोई पता नहीं चल सकता कि क्यों उठे क्या गरज थी किस तरह ये वाकया भेज, शहीद इंसानियत 14 सदी का तो और तफसीर है फसलुल खिताब मुख्तर है लंबी चौड़ी बैसे नहीं निचोड़ है। अब और कोई बात है दूसरे भी पढ़े कोई नहीं, मैंने बता दिया कि अगर वो पहले पढ़ना चाहता ना ऐसे ख्याल के हम लोग अल्लाह रहमत फरमाए बहुत प्यारी किताब। इसी के साथ हम आज का प्रोग्राम खत्म करते हैं, वह आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सुभान।